नमस्कार दोस्तों, मैं वैद्य जितेंद्र वर्मा। क्या आपको खांसी हो रही है, आपका गला खराब है या आपकी आवाज़ बैठ गई है? आयुर्वेदा में इसका एक सिंपल सा सॉल्यूशन है मुलेठी। मुलेठी गले को सूद करती है, सूजन को कम करती है गले की और आवाज़ को क्लियर बनाती है। आप मुलेठी को चबा सकते हैं या चूस सकते हैं या उसका काढ़ा बना सकते हैं। मुलेठी, तुलसी और अदरक को पानी में उबालकर। ये नेचुरल एक्सपेक्टोरेंट है और थ्रोट इन्फेक्शन से बचाता है। हर सीजन से इन पर मुलेठी को अपने रूटीन में ज़रूर शामिल करें।